এটা হাতে প্র্যাকটিস কিছু হাত হ্যান্ড তবে দেখুন স্যার স্টার্ট করছি ম্যাজিকটা আর ম্যাজিকের প্রথম আইটেম এই দেখুন স্যার একটা ব্लैक जादू छोला देखिए और फर्स्ट टाइम इसमें क्या बना रहा हूँ सर तो मैं इससे अभी आप लोगों के सामने में बना के दिखाऊंगा एक शौक और नेक्स्ट टाइम एक चीता सांप का भी बच्चा जो हवा में उड़ के चलने वाला है और कबूतर का बच्चा बनाऊंगा वो 20 पैसा से सर मैं एक एक करके दिखाऊंगा तो ये मेरा मैजिक का पहला कमर स्टार्ट है और सबसे छोटा एक जादू छोला से नेक्स्ट मैजिक कुछ 3D हो जाए कुछ और भी बड़ा कॉमेडियन मैजिक স্যার দেখুন এবার আমি কিছু আরো বড় আইটেমের ম্যাজিক দেখাবো তবে এটা আমার ম্যাজিকের প্রথম আইটেম ছিল और नेक्स्ट मैजिक सर एक कोल्ड ड्रिंक्स का खेल आप लोग तो पीते ही होंगे ना सर जी स्पाइक थम्स अप कोको कोला 7 अप लेना तो एक कोल्ड ड्रिंक्स का खेल देखिए मेरा हाथ में ग्लास है सामने ग्लास ये बिल्कुल साफ और बिल्कुल खाली है मैंने खाली ग्लास से कोल्ड ड्रिंक्स का बोतल को उठा दिया और सामने एक छोटा सा रुमाल भी है सर ये बिल्कुल खाली है ऑरेंज कलर का एक रुमाल और ये खाली रुमाल से मैंने कोल्ड ड्रिंक्स का बोतल को उठा दिया हल्का सा मैजिक थोड़ा सा जादू 3 2 1 एंड गो ये कोल्ड ड्रिंक्स का बोतल छोटा सा दो फूल बन गया सर इतना सा बड़ा कोल्ड ड्रिंक्स का बोतल ये गायब हो गया और ये गायब कैसे हुआ मैं इसके सीक्रेट जरूर बताऊंगा तो ये कोल्ड ड्रिंक्स का बोतल पूरी गायब मैं फुल को रख देता हूँ सर नेक्स्ट टाइम रुमाल तो खाली है सर लास्ट टाइम पाइप का द शॉक ये पाइप भी सर पहले जैसा बिल्कुल खाली है बिल्कुल साफ है सर तो ये कोल्ड ड्रिंक्स का बोतल गायब कैसे हुआ मैं इसका सीक्रेट बताऊंगा सर मैं अभी एक नया आइटम दिखाने वाला हूँ और ये खेल का नाम है चक दे इंडिया कुछ नया है इस साल का सुपर स्पेशल कॉमेडियन है और खेल का नाम है चक दे इंडिया मगर मैं उसका पहले एक छोटा सा ऑरेंज कलर का गोटी का खेल और एक बॉल का खेल दिखाता हूँ ये मेरा हाथ पे एक गोटी है सर जी एक बॉल दोनों को मैंने एडजस्ट किया 1 2 3 एंड गो ये गोटी और बॉल मिला के एडजस्ट करके सर जी तो ये बड़ा सा गोटी बना दिया मैंने और उससे पहले था एक गोटी एक बॉल तो सर ये भी कुछ नहीं है सर, मैं अभी आप लोगों के सामने में तो दिखाऊंगा कुछ नाश्ता कुछ ब्रेकफास्ट का खेल और ये कुछ नाश्ता कुछ ब्रेकफास्ट का खेल कहना सर जी बहुत ही अच्छे कॉमेडियन मैजिक तो देखिए ये স্যার এদিকে কিছু টিফিন আর কিছু নাস্তার ম্যাজিক দেখাচ্ছি এটা এবছরের সুপার স্পেশাল কমেডিয়ান আইটেম স্যার একটু লক্ষ্য রাখুন টিফিন বক্সটার মধ্যে কিছু কাগজের টুকরো কিছু পেপার কাগজের টুকরো আছে আর এটা কিছু নাস্তা এবার আমি খেতে স্টার্ট করব আর নেক্সট টাইম দেখুন স্যার প্র্যাকটিসে ধরো রিটার্ন কি করছি ইউ উইল স্টার্ট প্লিজ গড से देखिए স্যার এটা কিভাবে সম্ভব এই দেখুন স্যার স্টার্ট क्या कर रहे हैं अरे सर जी मैंने कुछ कागज और पेपर का टुकड़ा खाए तो देखिए सर इतना सब बड़ा है और ये तो कुछ नहीं है चलिए सर मैं अभी कुछ 500 का नोट फाड़ के खाऊंगा और कुछ 1000 का नोट निकालूंगा जो मोदी सर ने कैंसिल कर दी सर एक एक करके दिखाऊंगा तो सर जी मैंने उसका भी पहले कुछ और भी दिखाने वाला हूँ और मैं क्या दिखाऊंगा ना सर जी बहुत ही अच्छी कॉमेडियन मैजिक और ये कॉमेडियन मैजिक सर बहुत ही अच्छे और ये भी इस साल का सुपर स्पेशल है और खेल का नाम है कुकुरुकु और ये कुकुरुकु वाला ये आइटम तो देखिए सर कितना अच्छा कॉमेडियन मैजिक और ये मैजिक एक्चुअली कोई छोटा भाई से या कोई बड़ा भैया से दिखाया जाता है तो कोई बात नहीं मुझे यहाँ पर बहुत ही अच्छे हैंडसम सर जी मिला है मैं कोशिश करूंगा वो सर से दिखाने के लिए ये बहुत ही अच्छे कॉमेडियन मैजिक और ये किसी साथी से कोई भाई से या कोई भैया से दिखाया से अच्छा लगेगा तो ये मैजिक मैं कौन साहब से ये मैजिक दिखाऊंगा आप लोग प्लीज गौर से देखिए सर बहुत ही अच्छे कॉमेडियन है तो मैं क्यों स्टार्ट किया ये नेट बिल्कुल साफ है ये मैं कबूतर का बच्चे जो मैंने बताया थे सर मैं बड़ा हुआ था कि फर्स्ट टाइम ये नेट खा ली और ये मैजिक में सभी आप लोग का अबू के सामने में इस साहब जी से दिखाऊंगा इस साहब जी से साहब जी डोंट माइंड बस एक छोटा सा कॉमेडियन मैजिक मैं आपसे दिखा सकता हूँ सर एक मिनट के लिए क्यों दिखाया ये साहब जी से सर आप लोग प्लीज गौर से देखिए सर रेडी ये मैजिक ये नेट खाली है मैंने सर जी का थोड़ा सा पेट में पकड़ लिया और हल्का से चाप दिया तो देखिए सर जी
सब्जी का 500 मैंने एक अंडा बनाया, अभी मैं ऐसे करके 10 अंडा बनाऊंगा और नेक्स्ट टाइम इससे मैं कबूतर के भी बच्चा बनाऊंगा, तो अभी एक नहीं मैं अभी और भी 10 अंडा बनाऊंगा। सेकंड नेक्स्ट टाइम पकड़ के चाह दिया और एक अंडा। सर एक्चुअली ये मुर्गी का अंडा आप लोग चाहेंगे तो सर ऑमलेट फ्राई करके खा सकते हैं, मगर सैलरी का 5 से मैंने बनाया। सर तो देखिए नेक्स्ट आइटम पे चले जाऊंगा, तो अभी और भी 8 अंडा दिखाना है सर, मैं दिखाऊंगा नेक्स्ट आइटम। सर मैं अभी आप लोगों के सामने में दिखाऊंगा एक गाड़ी का खेल छोटा सा, और लास्ट और एक आइटम ओम शांति हो मैं दिखाकर अपना मैजिक और जादू सर इधर ही तो खत्म करूंगा। सर बहुत ही छोटा एक कपड़ दिखा रहा हूँ, आप लोग समझ होंगे बहुत ही प्रैक्टिस क्या है। मैं छोटी कपड़ ज्यादा बड़े को दिखा नहीं आता, मैं और भी कुछ जानता हूँ सर, मेरा पास और इंस्ट्रूमेंट भी है नहीं। तो लास्ट और एक आइटम दिखाऊंगा, और उसका भी पहला आइटम ये मेरा हाथ में दाढ़ी है। सर ये खेल का नाम रखा गया था कौन बनेगा भिखारी, सॉरी सर कौन बनेगा करोड़पति। ये कहने से दाढ़ी बिल्कुल साफ है, बिल्कुल खाली है, हल्का सा मैजिक और जादू लेके स्टाम्प। तो ये सारे का सारा अमेरिकन डॉलर, ये अमेरिकन डॉलर बनी है सर। उस दिन पहले तो दाढ़ी खाली था, सारे का सारा अमेरिकन डॉलर। नेक्स्ट टाइम गायब हो जाओ हैनिश, ये दाढ़ी पहले जैसा खाली है सर, बिल्कुल साफ है। सर तुम्हें लास्ट और एक आइटम दिखाऊंगा স্যার আপনারা যা কিছু দেখলেন পুরোপুরিটা হাতের প্র্যাকটিস, এত ছোট এখানে দেখালাম, তবে লাস্টে আরো একটা আইটেম দেখাবো। अंकल आंटी साहब दीदी मैडम को धन्यवाद नमस्कार। बड़े बड़े साथी का पास जाऊंगा, अंकल आंटी दीदी मैडम से कुछ बख्शिश पुरस्कार मांग लूंगा साहब, बड़े बड़े साहब से सभी आप लोग को खुशी करके दिलवाएगा सर, कुछ बख्शिश पुरस्कार मांग लेता हूँ सर। धन्यवाद साहब, थैंक यू अंकल आंटी साहब दीदी मैडम को नमस्कार। थैंक यू सर।